तो ये पंजाब का एक विलेज है जो बिल्कुल पाकिस्तान इंडिया बॉर्डर के पास ही समझ लें आप। इन्होंने बाजी ने हमें इनवाइट किया कि मेरा किचन आप विज़िट करें। ये यहाँ पे जी इसको उस्सू कहते हैं जी। ये यहाँ पे काफ़ी मशहूर है, इसका भी ये सालन बनता है। ये स्वांजना है जी, जिसको मोरिंगा कहते हैं, इसको बे कहते हैं जी। ये मुझे भूल गया है कि कौन सी, मैं चेक करूँगा कौन सी चीज़ है। ये उसकी जड़ें होती हैं पानी में। आज अलहमदुलिल्लाह बे बनावांगे, मक्खन पराठे गाजरा वाले शक्कर पा के बहुत ही ज़्यादा मज़े दे बनदे। मैं पहले नहीं खाते